क्विक होम रेमेडी, सर्दी जुकाम से राहत पाने का अनोखा ड्रिंक। तेज जुकाम और बैठा गला आपका चैन छीन लेते हैं, लेकिन ऐसा कहते हैं कि घर में बनी एक स्पेशल हॉट ड्रिंक आपकी बेचैनी को दूर करने में काफी मदद कर सकती है। इसके लिए आपको चाहिए तुलसी की पत्ती, काली मिर्च, अदरक का छोटा सा पीस और गुड़। एक पैन में 2 कप पानी लें और उसमें तुलसी की पत्ती, काली मिर्च के 4-5 दाने, अदरक की स्लाइस डाल दें। इस मिश्रण को बॉईल करें। जब पानी 1 कप रह जाए तो इसमें गुड़ मिला दें। ड्रिंक को कप में छान लें और गर्मा-गर्म पिएं। सर्दी जुकाम में ये ड्रिंक बेहद कारगर है। For more videos, subscribe to our channel, Care World.